अरे दोस्तों, आज जेल से एक कैदी भाग छूटा है और वो इसी रास्ते से जाएगा। चलो देखते हैं मैं उस कैदी को पकड़ पाता हूँ या नहीं। दोस्तों, इसी गाड़ी में कैदी है, उसे देखने से पहले रुक जा बेटा, मैं माँ सरस्वती हूँ। मैं तुझे परीक्षा में पास कर दूंगी, लेकिन तुझे मेरा भी एक काम करना होगा। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले और जाते जाते बेटा कमेंट में माँ सरस्वती लिख दे। दोस्तों, अब ये मुझसे नहीं बच पाएगा। चलो मैं इसको कुचला कर देता हूँ।